जैसे ही ये चिड़िया इस मकड़ी को खाने जाती है तो यहाँ छिपा एक सांप निकलकर इसे मौत के जबड़े में दबा लेता है। ईरान में पाए जाने वाले इस सांप का नाम स्पाइडर टेल्ड वाइपर है और इसकी पूंछ बिल्कुल एक मकड़ी की तरह दिखती है। शिकार करने के लिए ये सांप शांत रहकर मिट्टी या पत्थरों में छिप जाता है और इस दौरान वह अपनी मकड़ी जैसी पूंछ को हिलाकर अपने शिकार को आकर्षित करता है। और जैसे ही कोई पक्षी इस पूंछ को मकड़ी समझकर खाने आती है तो ये सांप उसे अपने मुंह में दबोचकर हमेशा के लिए मौत की नींद सुला देता है। वैसे आपका नाम क्या है? कमेंट करके जरूर बताना।